हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शेख और स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। हमारे पास एक टाटा हैरियर गाड़ी आई थी जिसमें कि इंजन ऑयल आ रही थी, और इंजन ऑयल में हमने देखा तो इसका जो आर्टियर बैग है वो बिल्कुल जाम पड़ा था, आप देख सकते हो। और इसकी वजह से आपका ऑटो ट्रांसफर भी हमारा बिल्कुल ख़राब हो गया। ये देख सकते हो आप कितने निशान पड़ गए हैं, और ये आवाज़ भी कर रहा है घूमते समय। और ये दूसरा आइडर बैटरी इसकी वजह से बिल्कुल ख़राब हो चुका है, आप देख सकते हो बिल्कुल। और ये बैग भी पूरी तरह फट गई है, देखिए चेंज करने वाली हो गई है। और अब हम इन तीनों चारों चीज़ों को चेंज करेंगे। हमारा अल्टरनेटर बिल्कुल सही है, बिल्कुल ही सही से घूम रही है, ये जाम नहीं है बिल्कुल भी। और पावर स्टीयरिंग पंप भी बिल्कुल सही है, ये देख सकते हो आप, पावर स्टीयरिंग पंप भी बिल्कुल सही है। और कंप्रेसर भी सही है। तो हमारे पास आगे हैं नए ऑटो टेक्नर और आइडलर बैरिंग, और आगे है हमारे पास बेल्ट। और अब हम इसे करेंगे चेंज। तो हमने ऑटो टाइटनर, आइडलर और बेल्ट तीनों चीज़ें चेंज कर दी हैं। अब आप देख सकते हो इसमें कोई आवाज़ भी नहीं आ रही है, देख सकते हो आप। ऐसी और नई वीडियो देखने के लिए शेख पठान को ज़रूर फॉलो करें। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट